देखिए कॉस्मिक वाइट मैकेनिकल कीबोर्ड है, इसको हमें लगाना है ये पाम रेस्ट। तो पहले हम लगा कर एक बार दोबारा से देख लेते हैं किस तरह से लगाना है। यहाँ पर एक कॉस्मिक वाइट यहाँ पर लिखा है, एक बार एक शेप बना हुआ है, यहाँ पर एक होल है, ठीक है। तो ये पिन है इनके, ये पिन को ना हमें इसमें फंसाना है, इन होल्स में। तो एक बार होल्स में आप डाल दीजिए, ये तो ये चला गया इस साइड वाले में, ठीक है, ये फिक्स हो गया। अब हमें दूसरे वाले में ये वाला ऊपर वाला पार्ट है, इसको भी वहाँ होल में हमें ऐसे ही लगाना है कि जो वहां पर से जाकर ऐसे ऐसे कर ये थोड़ा सा हल्का सा प्रेस कर ये दब नीचे खुद चला जाएगा। अब क्या करना है, अब ये तो लग गया पाम रेस्ट, अब हमें निकालना कैसा है, उसी तरह से देखो थोड़ा सा हल्का सा इसको आप डाउन करिए हल्का सा और थोड़ा सा गैप बन जाएगा। देखिए दिख रहा है, ये बाहर आ गया है, ये भी अंदर है, हल्का सा मैंने डाउन किया, इसको ऊपर करा और इसको मैं जस्ट हल्का से कर देखो ये हल्का सा ये है, निकल जाएगा। जब ये निकल जाएगा तो ये बाकी भी ये इस तरह से ये निकल जाएगा। तो हल्का सा आपको ऊपर प्रेस करना, हल्का स्पेस बनाना, स्पेस बनाते ही हल्का सा बस प्रेस आपकी तरफ कर वो बाहर आ जाएगा इस तरह से, ठीक है। अगर आपको फिर से समझना हो तो मैं आपको फिर और दोबारा बना लूंगा। फिलहाल इस तरह से आप इसको लगा सकते हैं। मैं दोबारा से एक बार रिपीट करके आपको दिखाता हूँ। जैसे आपने करा, यहाँ आए, पहले मैंने इसमें इसके होल में यहाँ इसको फंसाया, ये अपना ऊपर लग गया दूसरा वाला, ठीक है, ये हो गया। अब ये सेकंड वाला है, सेकंड वाले में हमने यहाँ पर हल्का सा यहाँ पर शेप में लाकर ये नीचे जो गैप है इनमें जाकर उसको ऐसा फंसा देना, ऐसे ऐसे हल्का सा ऊपर कर अभी निकल लग गया है, ठीक है। इसको निकालने का तरीका फिर वही है कि हल्का सा देखिए डाउन करिए, दिख रहा है आ गया, बस इसको हल्का सा ऐसे करना, निकाल देना, ये इस तरह से ऐसा इसको भी निकल जाएगा। That's it.